अल्लाह की तरफ से गिर। अल्लाह ने देखो आज मैं भेज रहा था। नाज़रीन ये तेजा गिर गया है, ब्रेकिंग न्यूज। ये तेजा जहाज इंडिया का ये फ्लाई कर रहा था और आते गिर गया, जिसका कल तेल गिर रहा था। वीडियो बनाया ना बना रहे नाज़रीन। ये तेजा जहाज जो कि अभी दुबई एयर शो में चल रहा था, ये देखिए इसकी ये नीचे गिर गया। भाई अब शहीद से बच गए।